बचपन न जाने कहाँ चला गया वो बचपन सुहाना, जहाँ हर दिन लगता था एक नया फसाना। ना कल की फिक्र थी, ना आने वाले कल का डर, बस मिट्टी में छिपा रहता था हर खुशी का सफर। कभी कागज की कश्तियां हम बारिश में बहाया करते थे, तो कभी तितलियों के पीछे हम घंटों दौड़ा करते थे। कभी माँ की आवाज पर हम घर लौट आया करते थे, तो कभी पापा के कंधों पर बैठकर हम मेला देखा करते थे। ना जेब में दौलत थी, ना हाथ में मोबाइल था। ना जेब में दौलत थी, ना हाथ में मोबाइल था, फिर भी हर दंगल खुशी में से घायल था। गली के नुक्कड़ पर दोस्तों का मेला लगता था, उनकी हंसी में जैसे पूरा जमाना बसता था। कंचे, गिल्ली डंडे, पतंगों की उड़ान थी, और हर शाम में बस मासूमियत की ही पहचान थी। दादी की कहानियों में परियां उतर आती थी, नानी की लोरियों से बस नींद मुस्कुराती थी। ईद की सेवैयां हो या होली के रंग, ईद की सेवैयां हो या होली के रंग, हर त्योहार में मिलता था बस अपनों का संग। छोटी सी चोट पर पूरा घर घबरा जाता था, माँ का एक चुम्बन जैसे हर दर्द भुला जाता था। पापा की डांट में भी प्यार छिपा रहता था, पापा की डांट में भी प्यार छिपा रहता था, और उनकी खामोशी में जैसे पूरा संसार बसा रहता था। फिर धीरे धीरे वक्त ने करवट ली, फिर धीरे धीरे वक्त ने करवट ली, और इन मासूम हथेलियों ने जैसे जिम्मेदारियां पकड़ ली। स्कूल की घंटियों से किताबों का रिश्ता गहरा हुआ, सपनों का आसमान थोड़ा और सुनहरा हुआ। इम्तिहानों की रातें लंबी होने लगी, ख्वाबों की उड़ानें ऊंची होने लगी। दोस्त अब सिर्फ खेल के साथ ही नहीं रहे, दोस्त अब सिर्फ खेल के साथ ही नहीं रहे, कुछ दिल के राजदार भी बन गए। किसी की मुस्कान पर दिल ठहरने लगा, किसी के नाम से चेहरा निखरने लगा। इसी बीच पहला प्यार भी अजीब एहसास लेकर आया। बिना कुछ कहे दिल ने किसी को अपना बनाया। हर मैसेज में इंतजार बसने लगा, हर मुलाकात में एक नया खुमार जगने लगा। मगर जवानी सिर्फ मोहब्बत का नाम नहीं होती, ये जिम्मेदारियों की पहली शाम होती है। ये जिम्मेदारियों की पहली शाम होती है, जब आपको माँ की झुर्रियां नजर आने लगती हैं, जब आपको पिता की थकी हुई आंखें समझ आने लगती हैं। जो हाथ कभी आपको चलना सिखाते थे, अब वही हाथ उनके फिर बोझ से कांपने लगे हैं। घर की छोटी छोटी बातें भी अब समझ आने लगी हैं, और रोटी की कीमत भी अब नजर आने लगी है। जो जेब खर्च कभी आसानी से मिल जाया करता था, अब उसकी हर कीमत का हिसाब समझ आने लगा। दोस्त धीरे धीरे अपने रास्तों पर चल पड़े, कुछ यादों में रह गए, तो कुछ वक्त के साथ बदल गए। जिस गली में हर शाम शोर मचता था, आज वहां सन्नाटा फैला हुआ है। जिस छत पर पतंगे आसमान छूती थी, आज वहां सिर्फ यादों की धूल उड़ती है। माँ अब भी उसी दरवाजे पर इंतजार करती है, जहां से कभी स्कूल जाता बच्चा लौट के आता था। पिता अब भी वही सवाल पूछते हैं, ठीक हो ना बेटा, खाना खा लिया? और हम कहते हैं अभी काम बहुत है पापा। मगर इन सब चीजों के बीच हम एक चीज भूल जाते हैं, कि उनके पास वक्त बहुत कम है। जवानी की दौड़ में मंजिलें तो मिल जाती हैं, मगर बचपन वाली गलियां कभी वापस नहीं आती। महंगे फोन, बड़ी गाड़ियां, ऊंचे मकान तो मिल जाते हैं, मगर मिट्टी में खेलते हुए वो बेफिक्र दिन नहीं लौटते। हजारों लोगों की भीड़ मिल जाती है, मगर बचपन वाले वो 4 सच्चे दोस्त नहीं मिलते। दुनिया जीतने की चाहत पूरी हो जाती है, मगर माँ की गोद जैसी जन्नत नहीं मिलती। हर साल जन्मदिन तो आता है, मगर उम्र का एक हिस्सा चुपचाप चला जाता है। आईना में चेहरा वही रहता है, मगर आंखों में बचपन कहीं खो जाता है। फिर एक दिन एहसास होता है कि जिंदगी दौड़ते दौड़ते बहुत आगे निकल गई। हम बड़े तो हो गए, मगर अंदर का बच्चा कहीं ठहर गया है। आज भी जब बारिश की पहली बूंद गिरती है, तो दिल कागज की कश्ती ढूंढने लगता है। आज भी जब कोई पुराना गीत सुनाई देता है, तो बचपन चुपके से आंखों में उतर आता है। आज भी जब माँ प्यार से बुलाती है, तो
दिल फिर से छोटा बच्चा बन जाना चाहता है। इसलिए इसलिए अगर आज भी आपके पास माँ की ममता है, अगर आज भी आपके पास पिता की दुआ है, और आज भी अगर कोई आपका बचपन का दोस्त आपका नाम लेकर बुलाता है, तो समझ लेना कि आप दुनिया की सबसे अमीर इंसान हैं। क्योंकि जिंदगी का एक सच है, जब हम बचपन में अपनी जिंदगी जी रहे होते हैं, तब हमें जल्दी बड़े होने की चाहत होती है। लेकिन जब हम बड़े हो जाते हैं, जब हम जवान हो जाते हैं, तो उसी बचपन में लौटने की दुआ हम पूरी जिंदगी, पूरी जवानी करते रहते हैं, पूरी जवानी।